कफ सिरप जबत घटन तनाघना जारी अभियुक्त अंशुमान अभिजित साहू ओरफ राजार कटक भुवनेश्वर दुईटी स्थान में जबत होती 26,658 बोतल कफ सिरप यार लिंक रे क्यों माने सामिल से नहीं तदंत हेब। कोरियर संस्था मध्य तदंत परिसरभुक्त हेब। यह सहित विभिन्न जगार चढ़ाऊ कर एसटीएफ। एने क्राइमब्रांच आईजी डॉक्टर सार्थक षडंगी अधिक आलोचना करिसेंती आम प्रतिनिधि सुनील नायक। ट्विन सिटी रे माराथन रेड करुछि एसटीएफ। ट्रैकन कुरियर सर्विस पॉइंट रे धाबा बोली आउ ता सहित लक्ष लक्ष टंकार कफ सिरप जबत करा जाय एवं एथिरे जणकु मध्य गिरफ करिछि एवं सीधा सलक आमे जिबा सार अछंती जे के आईजी अछंती सार्थक सार अछंती आमे कथा बा केमिति ये डिटेक्ट करथिले केमिति तांको खबर मिलिथिला और कोन रहिछि प्रोसीजर आगु कोन करा जिवो। आमर गोटे इंटेलिजेंस टिप थिला जे भुवनेश्वर को जो आमर सप्लाई होची मेडिसिन हिसाब रे जो कोरेक्स कफ सिरप जो थरे कोडिन अछि सेटा आपणकर कोरियर थ्रू रे आम पाखरे आसी पहुँचुची तो ताकू आमे पाखापाखि 2 मास हेलानी ट्रैक करथिलु एवं फाइनाली से अभिषेक आनंद बोली गोटे पिलाटे 28 वर्ष बयस तार भरतपुर सी ट्रैक ऑन कोरियर थ्रू रे इटा मगैथिला। तो प्रथमे आम खबर थिला कटक रे आमे रीड करथिलु एवं सेठू पाखापाखि 13,000 बोतल धरा पड़ता एवं तापरे ताकू इंट्रोगेशन कलापर जना पड़ा जे मंचेश्वर पाखे भी ट्रैकन जो अच्छी गोडाउन ता देहरे भी सेठी अच्छी सिरप। तो आम टोटल 26,000 बोतल जोटा कि 2600 लिटर हम सेटा वर्तमान एसटीएफ सीज कर पिलाटी को अरेस्ट कर सर जहाँ अनुमान कराउछि कि बोध हुए ओडिशार एसटीएफ द्वारा ओडिशा पुलिस द्वारा हाईएस्ट बोधे जबत करा जायछि। आ सर को जगह को नेटवर्क यार जाइछि आपन को अनुमान नहीं देखो प्रथमत आम जो जिले में सब थिलु प्रति डिस्ट्रिक्ट रे जो आपणकर पान दुकान स्कूल पाखे गुड़ा सब मिलूला मझे आपणकर 2016 मसीह गोटे हाईकोर्ट दिल्ली हाईकोर्ट सेल ऑफ कोरेक्स जो कोडेन रिलेटेड कफ सिरप को बैन करा जायतिला। फाइजर कंपनी एक्चुअली सेटा तैयारी करथिला एवं परे फाइजर कंपनी जेतले सुप्रीम कोर्ट रे तांकर से माने अपील कले एवं सुप्रीम कोर्ट एज सच सेमती किसी स्टे न करी कि सेल ऑफ कफ सिरप थ्रू मेडिकल प्रेस्क्रिप्शन एंड ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट रे जहाँ पाखे लाइसेंस थी से माने बिक्री करि परथिले। ई जो आमे पाइछु वर्तमान एटा डेफिनेटली इट इज आउट ऑफ दैट नेटवर्क एवं एटा वर्तमान लोकल मार्केट को आसीथिला। लोकल मार्केट रे आपण जदि कोनोसी भी नार्कोटिक्स ड्रग बिकिबे तो देन इट अट्रैक्ट्स एनडीपीएस एक्ट। आपण सुनुथिले कोबळे भाबरे धीरे धीरे एसटीएफ काया वर्तमान कसी चलीची ता कबल गोटे जी कि मुख्य वर्तमान सुधा मुख्य अभियुक्त अच्छी एवं गिरफ कराई ताकू रिमांड दिया जिवो। रिमांड रे आसिले सबु गुमर फिटिबो। ये केवल ओडिशा को आसी ना आउरी अनेक राज्य को यार नेटवर्क व्यापी। भुवनेश्वर कैमरा पर्सन अजित सुनील कुमार नायक, न्यूज़ 7।